हाय एवरीवन, आज के इस लेसन में हम सीखेंगे नेचर वोकैबुलरी यानी कुदरत की वोकैबुलरी। वर्ड पढ़ेंगे, उसके बाद उसकी रोमन उर्दू पढ़ेंगे, उसके बाद मीनिंग। सबसे पहले पास हमारा वर्ड है वर्ल्ड। वर्ल्ड रोमन में भी दुनिया, मीनिंग है इसका दुनिया। ग्लोब कराह अर्ज। सी समंदर। माउंटेन पहाड़। ब्रीज बाद नसीम। एयर हवा। वेव्स लहरें। स्मोक धुआं। स्टॉर्म तूफान। हरिकेन तूफान गर्दबाद। थंडर गरज। लाइटनिंग आसमानी बिजली। फ्लड सैलाब। फेमिन कहत। अर्थक्वेक ज़िलज़िला। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा लेसन। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आज से मिलेंगे अगली नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।